आज तो सुबह सुबह जो है ना पाट लग गई मेरी, सारी इज्जत खराब होगी, बेइज्जती होगी। आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ और ऐसा क्या हो गया। तो ये दाढ़ी जिसको मैंने ट्रिम नहीं करवाया, ख़त नहीं करवाया, इसकी वजह से सुबह सुबह अब्बा जी ने क्लास ले ली। बेटा रांझा बन गए हो, मजनू हो, कौन सा गम लग गया है, क्यों नहीं ट्रिमिंग करवाते। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं ना कि अब्बा जी ने ऐसा बोला होगा तो आप बिल्कुल गलत हैं। तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने। मेरा दर्द, मेरा गम वही समझ सकता है जो पंजाबी फैमिली से है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह की रहमत, उसका करम तलब करते हुए सुन लिया आपने ये आवाज़ें। कितना मुश्किल होता है व्लॉग को रिकॉर्ड करने के लिए, कितने टेक्स लेने पड़ते हैं। ये सुबह सुबह उठकर मोटरसाइकिल को रेसें देना शुरू कर देते हैं और हम जैसे लोग रीटेक पे रीटेक करते रहते हैं। तो चलें एक दफ़ा फिर स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह की रहमत, उसका करम तलब करते हुए शुरू करता हूँ आज का व्लॉग। मैं इस टाइम अपने कपड़े सी करने के लिए आया हूँ। आज मैंने अपनी गैजेट्स और अपनी चीज़ें जो हैं वो परचेज़ करनी हैं। अगर जाहिद भाई ने मुझे टाइम दे दिया। जाहिद भाई कौन है, मैं आज शाम को एक वीडियो अपलोड करूंगा, उसमें आपको उसका इंट्रोडक्शन मिल जाएगा। मेरे मामूज़ाद हैं, मेरे फुफ्फोज़ाद हैं जो इन चीज़ों को टेक्निकली अच्छे तरीके से जानते हैं, क्योंकि मैं तो नहीं जानता कि कौन सी चीज़ अच्छी है, कौन सी ख़राब है। मैंने आगे एक कॉलर माइक लिया था जिसका रिव्यू भी मैंने अपलोड कर दिया था, वो किसी काम का नहीं था। तो इस वजह से मैंने सोचा है कि आप जो है वो मैं जाहिद भाई को साथ लूँगा और उनके मशवरे के साथ चीज़ें जो हैं वो लूँगा, क्योंकि उनका अपना स्टूडियो भी है, वो वीडियो मेकिंग भी करते हैं। उनका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालूँगा। आप लोगों को भी किसी किस्म की हेल्प अगर रिक्वायर्ड होगी तो आप उनके साथ उनके पेज के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। तो आज ही हमने जो जोड़ा पहनना है वो है नीला। देखते हैं कि नीला जोड़ा कैसा लगता है। आज मैं कोशिश करूंगा कि ट्राइपॉड भी ले लूं ताकि मैं मुख्तलिफ एंगल से चीज़ों को रिकॉर्ड कर सकूंगा इंशाल्लाह। और वैसे भी यूं उठा के मोबाइल कंधे अब मेरे दर्द करने लग जाते हैं। तो मैं कपड़े सी कर लूँ, उसके बाद मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? हम एक दफ़ा फिर इंपीरियल मार्केट की तरफ आ गए हैं और हमने परचेज़ करना है माइक्रोफोन। लेकिन इस दफ़ा हम अच्छी क्वालिटी की चीज़ लेंगे, क्योंकि मेरे साथ इस टाइम राइडर हैं जाहिद भाई और ये गाइड भी करेंगे। तो हम जा रहे हैं कराची कैमरा सेंटर पर। तो वहाँ पर पहुँचते हैं और आपको दिखाते हैं कि क्या क्या क्वालिटी वहाँ पर उनके पास अवेलेबल है और हम कौन सी लेंगे जो हमारे व्लॉग्स को बनाएगी बेहतर। फाइनली हम पहुँच चुके हैं कराची कैमरा सेंटर और यहाँ से हम परचेज़ करेंगे अपना माइक जो हमारी साउंड को बेहतर बनाएगा। जाहिद भाई बाइक पार्क कर रहे हैं और उसके बाद हम चलते हैं अंदर और अंदर जाके मिलते हैं भाई से और उनसे बाकी की डिटेल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? खैरियत से हैं आप? मलिक ज़ीशान। अस्सलाम वालेकुम भाई। अल्हम्दुलिल्लाह। रिसेंटली आपका मैंने YouTube के ऊपर देखा है। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मेरा जो है ना भाईजान मसला वॉइस का, रिकॉर्ड सही नहीं होती। नहीं, कॉलर माइक चाहिए। नहीं, शॉटगन। हाँ जी, जिससे आवाज क्लियर रिकॉर्ड हो व्लॉग्स के अंदर। क्लियर रिकॉर्ड होती है ना, वो होती है आपकी कॉलर माइक। मिल गया। कॉन्टैक्ट किया है। हाँ, और मैंने चलो ये माइक सजेस्ट किया है शोएब भाई ने निस्बत इसके। स्टार्टिंग में ये चलेगा
तो इसको हम करने लगे हैं अनबॉक्स। और ये है गोरिल्ला, ये गोरिल्ला गोरिल्ला नहीं है, हाँ ये कौन सा फ्लेक्सिबल ट्राइपॉड है, इसी जगह पे आप अपनी खड़ा कर बाकी सकते हैं। adjust भी कर सकते हो टांगे जो है इसमें। सही, ये है ना, ये फ्लेक्सिबल है। ठीक है। तो ये और इसकी वो वेरी एंगल भी है। सही। अभी हो रही है जी इसकी कॉलर माइक की अनबॉक्सिंग एंड द बैटरी इज लो। इसकी 6 मीटर वायर है और इसके साथ क्या है, चंगी चीज दे नाल चीज़ां ही बहुतियां निकलदियां ने। ये इसका क्लिप भी है साथ, जो क्लिप करने के लिए। ये डाल रहा है जी, इसमें सेल भी डलेगा। इसका ऑन ऑफ स्विच है कोई? नहीं, नहीं। डायरेक्ट ऑटो डिटेक्ट अच्छा। करेगा। जब आप इसको लगाएंगे मोबाइल में हाँ, करना सब ऑटोमेटिकली इसमें। डिटेक्ट करेगा। इसकी जरूरत होती है फोन की। वैसे काम तो आएगा। इसके अंदर काफी है। थोड़ा सा हवा जो आ रही है ना चल रही है, उसमें थोड़ा सा कंट्रोल होता है। जो आप अच्छा। बोलते हुए थोड़ा सा वो ये हवा होती है ना, हाँ, वो जो ये लग कंट्रोल जाती है। करता जब आपका कनेक्ट होता है ना, इसके साथ लाइट जलती है। हेलो, माइक चेक कर रहे हैं जी, देखते हैं कैसी आवाज आती है हमारी और रिजल्ट कैसा आता है। इस वक्त सिंको का S8 माइक्रोफोन चेक कर रहे हैं। कराची कैमरा सेंटर पर। हेलो, माइक चेक कर रहे हैं जी, देखते हैं कैसी आवाज आती है हमारी और रिजल्ट कैसा आता है। इस वक्त सिंको का S8 माइक्रोफोन चेक कर रहे हैं। इसको वीडियो में चेक करें जरा, वीडियो रिकॉर्डिंग में, क्योंकि हमने जो पहले वाला था उसकी जब ऑडियो रिकॉर्डिंग थी वो बेहतर थी, है ना ज़ैद भाई? ये मेरे मोबाइल में चलता है। अब हम अपने में लगा के चेक करें। मेरे मोबाइल में वीडियो चलती है। वो जिस मोबाइल पे सपोर्ट नहीं करती ना, उसमें फिर वो आपको सॉफ्टवेयर करना पड़ता है। हाँ जी, इस वक्त पे चेक कर रहे हैं जी हम वीडियो पे, देखते हैं कैसा रिजल्ट आता है, कैसी आवाज़ आती है। और जब मैं इसको माइक को नज़दीक लेके आया हूँ तो मेरी आवाज़ में काफ़ी बेहतरी आ गई है। हाँ जी, इस वक्त चेक कर रहे हैं जी हम वीडियो पे, देखते हैं कैसा रिजल्ट आता है, कैसी आवाज़ आती है। और जब मैं इसको माइक को नज़दीक लेके आया हूँ तो मेरी आवाज़ में काफ़ी बेहतरी आ गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कराची माइक सेंटर से माइक भी परचेज़ कर लिया है और ये ट्राइपॉड भी परचेज़ कर लिया है। तो अभी हम इस माइक की टेस्टिंग कर रहे हैं बाहर खड़े होकर कि आवाज़ में बेहतरी आएगी नहीं आएगी, क्या होगा। तो माइक टेस्टिंग 1 2 3, आवाज़ मेरी कैसी आ रही है आप लोगों को। मैं उम्मीद करता हूँ कि अच्छी आ रही है, क्योंकि हमने अपनी ऑप्शन से माइक नहीं लिया। कराची माइक सेंटर के, कराची कैमरा सेंटर के जो हैं शुएब साहब, उनकी रिकमेंडेशन के ऊपर ये माइक परचेज़ किया है, जिसकी 6 मीटर लेंथ है। और ये कौन सी कंपनी का है ये आपको मैं बाद में घर जाकर इसकी प्रॉपर अनबॉक्सिंग दोबारा से करूँगा, आपको दिखाऊँगा।